मेरे मामा श्री यानी गोकुल जी बनवाने लिए आज एक न्यू कार। तो चलिए मैं आप लोगों को शुरू से बताता हूँ। हाँ जी मित्रों, आज हम जा रहे हैं मेरे मामा श्री के साथ न्यू कार लेने ही। वैसे भी जाने से पहले मेरे मामा श्री मेरे नानी का आशीर्वाद ले। फाइनली हम घर से निकल चुके हैं। अब हमको जाने चित्तौड़ शोरूम में, क्योंकि वहीं से लेंगे हम हमारी न्यू कार ही। तो वैसे भी हम चित्तौड़ शोरूम में तो पहुंच चुके हैं। देख सकते हैं यहाँ पे मेरे मामा श्री न्यू कार लेने से पहले साइन वगैरह कर रहे हैं। बाकी अभी आ चुके श्री सांवरे सेठ जी मुख्य पुजारी यानी नितेश जी महाराज, क्योंकि वही न्यू कार की पूजा करेंगे। देखो कैसी है सांवरे सेठ जी के मुख्य पुजारी यानी नितेश जी महाराज। अभी मैं आपको दिखाता हूँ हमारी न्यू कार हेरियर। देखो कैसी है हमारी न्यू कार। ने कार की पूजा कर लिया। इस न्यू कार को हम यहाँ से लेके जाएंगे डायरेक्ट सांवरे सेठ जी के। तो पार्ट 2 देखने का फॉलो जरूर कर। वैसे ब्लॉग बहुत पहले का ही, पहले मैंने अपलोड नहीं करा था, इसलिए आज अपलोड कर रहा हूँ।